सो हेलो दोस्तों, आप देख सकते हैं अभी कुछ 6-15 फिटिंग हो रहा है जो कि स्पीकर कुछ रहने वाला है। बाकी आप साउंड चेक आपको वीडियो पे मिल जाए तो वीडियो पे बने रहे। Extended low frequencies. इस प्रस्तुति में उच्च बांस है। आवाज की तीव्रता आपके कानों पर भारी असर डाल सकती है। कृपया सावधान रहें। धन्यवाद। अमीना भी, तेरा कोई ना आया है। डीजे Omar Sakti Jalda ke welcome to soundcheck checking bass से दो रीमिक्स सालबोनी से
सो हेलो दोस्तों, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। आप सभी का स्वागत है एच डी जे शॉप सीकेपी में। तो आज कुछ 6-15 फिटिंग हुआ है जो कि जानने वाला कहाँ है, भैया से पूछते हैं। तो सबसे पहले हेलो भैया, आपका नाम? गणेश मछुआ। गणेश मछुआ। भैया आपका? शिवराज नायक। शिवराज नायक। और भैया आपका? जी सोमनाथ। सोमनाथ। तो आप लोग कौन कहाँ से है भैया, कुछ थोड़ा सा बताइए। बसिया। बसिया मतलब किधर पड़ता है? जिला? गुमला। गुमला जिला। हाँ, गुमला जिला से आए आप लोगों। तो आप लोगों को तो कैबलेट उबलेट कैसा लगा भैया? बहुत अच्छा लगा। और मतलब आवाज़, स्पीकर का क्वालिटी वगैरह सब चीज़ बहुत बेस्ट लगा। बहुत बेस्ट लगा ना? और मतलब ऐसा कुछ तो कमी नहीं लगा ना आपको? नहीं, बहुत बजने अच्छा का लेके लगा। कैसा था? बहुत अच्छा था। बहुत अच्छा था ना? हाँ। तो आपको मतलब आप तो ऑलरेडी आ चुके हैं मेरा शॉप, तो मतलब ये जो डीजे के ओनर कौन रहेंगे? डीजे के ओनर ही रहेंगे। अच्छा, ये भैया रहेंगे। हाँ। ठीक है भैया, एकदम दबा के बजाइए, ऐसा कोई दिक्कत नहीं होगा। आप सही जगह से सही सामान ले रहे हैं। अगर ऐसा इन फ्यूचर आपको कुछ प्रॉब्लम होता है तो बेफिक्र होकर हम लोग को कॉल करिए या हमारा शॉप आ जाइए। बाकी भैया का डीजे मतलब किस नाम से चलने वाला है? शिवम साउंड। शिवम साउंड। वही गुमला में, गुमला जिला है ना? गुमला जिला में। तो भैया को समझ में आ गया कैसे बज रहा था, वाइब्रेशन कैसा था, मिड बेस कैसा था, सब चीज़ भैया को पता चल गया है। तो बाकी भैया का गाड़ी लग चुका है, अभी रात में ही निकलेंगे। तो तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।